दोस्तों ये देखें कराची में बादल आ गए और गहरे बादल और ठंडी ठंडी हवा अभी थोड़ी देर पहले शुरू हुई थी। बड़ी तेज़ हवा लगी थी, अभी तो हवा थोड़ी देर के लिए रुक गई है। लेकिन ये देख लें गहरे बादल, ये देख लें किसी भी टाइम जो है ना बारिश शुरू हो जाएगी कराची में। और ये बादल देखें अंधेरा हो गया, बड़े गहरे बादल है। और ये आपको इधर से भी एक छत से दिखाता हूँ। ये देखें दोस्तों, गर्मी का ज़ोर टूट गया है। आज बादल तो थे, हब्स थी, लेकिन एक अब जो हवा चल गई, ठंडी ठंडी हवा, इर्द गिर्द कई बारिश शुरू हुई है। और अभी थोड़ी देर में जैसे ही यहाँ बारिश शुरू होती है तो आप लोगों को अपडेट करते हैं।